नमस्कार दोस्तों, हेल्दी टिप्स में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे। कफ यानी खांसी एक सामान्य प्रकार की गले में होने वाली बीमारी है जो संक्रमण से होती है। जब कभी सांस लेने की प्रक्रिया के दौरान कुछ हानिकारक बैक्टीरिया हमारे श्वास नली में पहुंच जाते हैं तो हमारे शरीर में मौजूद सफेद रक्त कोशिकाएं इन हानिकारक बैक्टीरिया से बचाने के लिए गले में तत्व बनाते हैं जिसे कफ यानी खांसी कहा जाता है। खांसी की शिकायत किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है, परंतु सबसे अधिक कम उम्र के बच्चों एवं उम्र दराज लोगों को खासकर इस तरह की समस्याएं मिलती है। खांसी होने के कारण अक्सर मौसम में परिवर्तन होने के साथ इस प्रकार की समस्या होती है। दूसरा, कफ के जमाव से गले में सूजन एवं दर्द होने लगता है जो कभी कभी असहनीय हो जाता है। तीसरा, इसके अलावा कई तरह की बीमारियों के होने से जैसे टीबीएस आदि के होने पर भी काफी की शिकायत हो सकती है। चौथा, वातावरण प्रदूषण के संपर्क में आने से। पांचवा, ठंडी चीजें जैसे आइसक्रीम, शीतल पेय के सेवन से। छठा, तेज धूप के बाद अचानक वर्षा होने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी होने से। खांसी या कफ के निदान। पहला, नमक पानी से गार्गल। इसमें कफ की शिकायत होने पर गर्म पानी करके उसमें चुटकी भर नमक मिलाकर गार्गल करना चाहिए जिससे गले में होने वाली तकलीफ से राहत मिलती है। दूसरा, शहद। अगर आपको कफ की समस्या है तो दिन में 3 बार शहद को थोड़ा थोड़ा करके लेने से राहत मिल सकती है। तीसरा, सरसों के तेल। सरसों के तेल में लहसुन के कुछ टुकड़े को डालकर उसे लाल होने तक गर्म करें। उसके पश्चात उस तेल से छाती एवं गर्दन को मालिश करने से तकलीफ कम हो जाती है। चौथा, अदरक। अदरक आसानी से मिलने वाली चीज है जो प्रायः सभी घरों में उपलब्ध मिलती है। इसका उपयोग भी कफ के निवारण के लिए किया जा सकता है। इसके लिए सबसे पहले अदरक के छोटे से टुकड़े को घी में मिलाकर पानी में 5 मिनट तक उबलने के बाद उसे पीने से खांसी दूर हो जाती है। छठा, गर्म पानी। पीने के लिए रोजाना हमेशा गर्म पानी का इस्तेमाल करें। सातवां, ठंडी चीजों से परहेज। कफ की शिकायत होने पर ठंडी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो या किसी तरह की जानकारी प्राप्त हुई हो तो लाइक का बटन अवश्य दबाएं और हमारे YouTube चैनल हेल्दी टिप्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आप तक महत्वपूर्ण जानकारियां पहुंचाते रहें। धन्यवाद।